Hello my dear friends, I am Professor Vyam Khan and this is the part 2 of unit number 4, steels and cast irons. And in previous video we have studied the classification of steel and we are continuing with steels in this part 2. And in today's video we are going to discuss the designation of steels which is also known as the specification of steels. That is the nomenclature or the way of naming a particular type of steel. So let us begin with this part number 2, but before proceeding to that, I'll request you to like this video and share this video as well as subscribe to my channel. So let us start. So designation or specification of steels, there are two different ways, or you can say there are two different societies, two different systems of designating a particular type of steel that we use in our you can say our engineering applications. So in India, the famous one is Indian Standard Designation System, which is given by Indian Standards Institute. And another one is AISI or SAE designation system. AISI stands for American Iron and Steel Institute, whereas SAE stands for Society of Automotive Engineers. So first one is famous in particularly in India. The second one is popular internationally. There are some other designation systems also, like Japanese system, that is JIS, and some other are also there, but we are having only two types for our study. So we will begin with Indian Standard Designation System, okay, ASDS, okay, sorry, ISDS, so Indian Standards Institute. So the Indian Standards Institute designate steels on the basis of their mechanical properties and on the basis of their chemical composition. So steels, whenever the Indian Standard Designation System gives name to a particular steel, it is given either on the basis of its mechanical properties, like tensile strength or yield strength. And apart from this type of designation, the steels are designated on the basis of their chemical composition, that is the amount of carbon present in it, as well as the composition of alloying elements. Okay, so the designation will be having some letters as well as some numerals. Okay, so steels are designated by a group of letters or numbers indicating any one of the following three properties. So these letters, these numerals or numbers will give us the brief idea about the tensile strength of that steel, the carbon content of that steel, and the composition of alloying elements. So this designation, this naming system is of two parts. So part one is having some letter. There will be some letter which will be written there, and after that letter there will be some number which will be indicating either the tensile strength, the carbon content, the composition, etc. Okay, so these are of two parts. Part one is of letters and part two is of numerals. Okay, so let us see. So the code designation of steel on the basis of their mechanical properties, such as tensile strength or yield strength, has the following things. Okay, so there will be a symbol like Fe, which represents iron. Okay, a symbol like Fe will be there, which is used to designate minimum tensile strength of that steel in Newton per mm square. Okay, agar
मेरे देखो मेरे डेजिग्नेशन की जो सिस्टम है ना, मेरे स्टील को नाम देने की सिस्टम कैसी है, इसमें इसमें दो टाइप दो पार्ट्स रहते हैं। पार्ट वन में रहेगा मेरा नाम, पार्ट वन में रहेगा एक लेटर, कोई तो भी लेटर रहेगा, जैसे कि एफ ई है, एस टी है, एफ ई है, एस टी ई है, ओके, इस तरीके के चार में से कोई तो भी एक लेटर रहेगा, ओके। इसके बाजू में एक नंबर रहेगा, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, ओके, नीचे जो है इस नीचे वाले पार्ट में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक लेटर है ब्लू कलर के इंक में और एक नंबर है रेड कलर के इंक में। सो इस तरीके से दो पार्ट्स रहेंगे। सो पार्ट वन में रहेगा एफ ई एफ ई एफ ई एस टी एस टी ई वगैरह वगैरह, ओके। इसके अलावा रहेगा एक नंबर, जो नंबर हमको देगा, एक तो उस नंबर का मीनिंग रहेगा टेंसाइल स्ट्रेंथ या उस नंबर का मीनिंग रहेगा यील्ड स्ट्रेंथ, ओके। सो किस नंबर का मीनिंग टेंसाइल स्ट्रेंथ है, किसका यील्ड स्ट्रेंथ है, यह भी हम समझेंगे, ओके। अगर सिंबल में एफ ई रहता है, एफ ई अगर रहता है, तो समझना ये जो स्टील है, इस स्टील की मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ, ओके, मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ जो है उसकी वैल्यू उसके सामने दी रहेगी, उसकी वैल्यू उसके सामने दी रहेगी, जैसे कि ये दिया है। सो एफ ई 350, सो दिस इज स्टील विथ मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ, और उसका जो यूनिट रहेगा इट विल बी न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, जब भी एफ ई यूज होगा, एफ ई यूज होगा, ओके। सो एफ ई अगर यूज हो रहा है तो समझ लेना क्या है कि स्टील है, और उसका क्या दिया है, जो क्या बोलेंगे टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो दिया है, और खास करके वो किस में रहेगा, न्यूटन पर एमएम स्क्वायर में रहेगा, एफ ई अगर रहता है तो। इन केस एस टी रहता है, सो दिस स्टील इज सिमिलर वन, ओके। एस टी अगर रहता है तो एस टी का भी मीनिंग वही रहेगा कि मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ, सिर्फ एस टी अगर रहता है तो मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ, बट यहाँ पर यूनिट जो है चेंजेस टू के जी पर एम एम स्क्वायर, उसका यूनिट जो है वो क्या हो जाता है, के जी पर एम एम स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली एफ, ये तो दोनों भी जो है तो प्लेन सिंबल्स है, एफ ई और एस टी, तो एफ ई है तो टेंसाइल स्ट्रेंथ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में, एस टी है तो टेंसाइल स्ट्रेंथ के जी पर एम एम स्क्वायर में। उसी जगह पर अगर एफ ई ई है, मतलब एफ ई और कैपिटल ई अगर यूज होता है, तो इसका मीनिंग है यील्ड स्ट्रेंथ। अगर इस एफ ई के साथ में और एक ई लगा है तो ये डेजिग्नेट करता है यील्ड स्ट्रेंथ को, मिनिमम यील्ड स्ट्रेंथ इन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। एफ ई के सामने ई है तो यील्ड स्ट्रेंथ, मिनिमम यील्ड स्ट्रेंथ इन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, और एस टी के सामने अगर ई है तो ये रहेगा यील्ड स्ट्रेंथ इन के जी पर एम एम स्क्वायर, ओके। सो फॉर एग्जाम्पल दिस इज सम ऑफ द टाइप्स ऑफ स्टील दैट आर यूज्ड इन एप्लीकेशंस। सो Fe 350 मीन्स स्टील विथ मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ 350 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। FEE मतलब एक एक्स्ट्रा ई लगा है, सो दैट मीन्स यील्ड स्ट्रेंथ, मिनिमम यील्ड स्ट्रेंथ ऑफ, अब FE है मतलब न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में रहेगा, सो न्यूटन 250 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर इसकी क्या है, स्ट्रेंथ है। इसके अलावा कई बार इन दो पार्ट्स के अलावा एक और पार्ट रहता है, जो लेटर रहता है, जो कि उसकी क्या बोलेंगे मेथड ऑफ मैन्युफैक्चर या टाइप ऑफ डीऑक्सीडेशन को रिप्रेजेंट करता है, ओके। सो ये है Fe410K, ओके। सो यहाँ पर ये स्टील है विथ मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ 410 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, बट ये के जो है इट रिप्रेजेंट्स कील्ड स्टील, ओके। इसका मीनिंग क्या है यहाँ पर, कील्ड स्टील विथ मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ 410 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। सिमिलरली एस टी यूज क्या है, एस टी मतलब क्या है, के जी पर एम एम स्क्वायर इसका यूनिट रहेगा, सो स्टील विद मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ 42 के जी पर एम एम स्क्वायर। सो दिस इज वन टाइप ऑफ डेजिग्नेशन सिस्टम बेस्ड ऑन मैकेनिकल प्रॉपर्टीज, टेंसाइल स्ट्रेंथ और हमारा यील्ड स्ट्रेंथ के ऊपर क्या है ये बेस्ड है। सेकेंड टाइप ऑफ डेजिग्नेशन सिस्टम जो है ये बेस्ड है केमिकल कंपोजिशन पर, किसके ऊपर बेस्ड है, केमिकल कंपोजिशन पे।
अब यहां पर हम पहला जो डेजिग्नेशन देख रहे हैं वो प्लेन कार्बन स्टील का देख रहे हैं. ओके, नाउ इन दिस टाइप ऑफ डेजिग्नेशन सिस्टम देर आर थ्री डिफरेंट क्वांटिटीज, तीन क्वांटिटीज रहेगी. देर विल बी अ फिगर इंडिकेटिंग 100 टाइम्स द एवरेज परसेंटेज ऑफ कार्बन. एक नंबर रहेगा जिसमें 100 टाइम्स एवरेज परसेंटेज ऑफ कार्बन रहेगा. मतलब अगर 30 है तो दैट मींस 30 डिवाइडेड बाय 100, सो 0.3% क्या रहेगा कार्बन का परसेंटेज दिया रहेगा. ओके, एक फिगर एक नंबर रहेगा. ओके, सम डिजिट्स, सो दैट डिजिट्स रिप्रेजेंट्स एवरेज परसेंटेज ऑफ कार्बन इन 100 टाइम्स. ओके, देन देयर विल बी अ लेटर आइदर सी और टी. एक लेटर रहेगा सी या फिर टी. अगर सी रहता है सो दैट मींस इट इज अ प्लेन कार्बन स्टील, एंड अगर टी रहता है तो इट मींस अ टूल स्टील, दैट इज अ टूल स्टील. एंड देयर थर्ड पार्ट विल बी अ फिगर इंडिकेटिंग 10 टाइम्स द एवरेज परसेंटेज ऑफ मैग्नीज. मैग्नीज का क्या रहेगा उसके अंदर 10 टाइम्स एवरेज परसेंटेज रहेगा. ओके, सो दिस इज स्पेसिफिकली फॉर प्लेन कार्बन स्टील. सो प्लेन कार्बन स्टील बेसिकली हैव ओनली कार्बन एंड सम अदर एलिमेंट्स व्हिच इज इन वेरी लेस अमाउंट. ओके, जैसे कि C20 दिया है, सो सी रिप्रेजेंट्स प्लेन कार्बन स्टील. सी रिप्रेजेंट्स प्लेन कार्बन स्टील एंड देर इज दिस लेटर 20. देर इज दिस लेटर 20 विच मीन्स एवरेज कार्बन कंटेंट इज 0.2%, 20 डिवाइडेड बाय 100. ओके, अगेन दिस इज अनदर एग्जाम्पल 55C4. सो दिस इज फर्स्ट पार्ट, दिस इज सेकेंड पार्ट, दिस इज थर्ड पार्ट. सो फर्स्ट पार्ट रिप्रेजेंट्स परसेंटेज ऑफ कार्बन इन हंड्रेड्स. सो 55 डिवाइडेड बाय 100 इज 0.55%. सो इट रिप्रेजेंट्स प्लेन कार्बन स्टील विथ 0.55% कार्बन, एंड दिस इज 4, एंड दिस 4 इज द परसेंटेज ऑफ मैग्नीज इन 10 टाइम्स. ओके, सो दैट मीन्स 4/10, सो दैट इज 0.4% इज अमाउंट ऑफ मैग्नीज इन इट. दिस इज द अनदर एग्जाम्पल 80T11. सो 80 मीन्स कार्बन इज 0.8%, T मीन्स इट इज अ टूल स्टील, एंड 11 मीन्स द अमाउंट ऑफ मैग्नीज इज 1.1. सो दिस इज अ टूल स्टील विथ 0.8% कार्बन एंड 1.1% मैग्नीज. सो दिस इज वन ऑफ द डेजिग्नेशंस ऑफ प्लेन कार्बन स्टील्स. अगेन सो कोल्ड डेजिग्नेशन ऑफ स्टील्स विल कंटिन्यू विथ ऑन द बेसिस ऑफ केमिकल कंपोजिशन. सो फॉर एन अनअलॉयड फ्री कटिंग स्टील, और सिंपली यू कैन से फ्री कटिंग स्टील्स. फ्री कटिंग स्टील मतलब जो इजीली कट होते हैं, फास्ट कट होते हैं, ऐसे स्टील्स. सो ऐसे स्टील्स के लिए सेम रहेगा पहली तीनों चीजें, 100 टाइम्स में कार्बन का परसेंटेज आइदर सी और टी, मतलब प्लेन कार्बन स्टील या टूल स्टील. फिर 10 टाइम्स द परसेंटेज ऑफ मैग्नीज तीसरा पार्ट. इसमें दो एडिशनल पार्ट थे जो मैंने बोल्ड इसमें लिखे हैं. सो चौथा पार्ट रहेगा, उसमें रहेगा एक आधा सिंबल, जैसे कि एस रहेगा, एसई रहेगा, टीई रहेगा, पीबी रहेगा. अब एस क्या है, ये अलॉयिंग एलिमेंट है टू मेक इट फ्री कटिंग स्टील. ये एक किस्म के अलॉयिंग एलिमेंट्स है, एडेड एलिमेंट्स है, जैसे कि सल्फर है, सेलेनियम है, टेलेरियम है, लीड है, एंड इट डिपेंड्स अपॉन द एलिमेंट दैट इज प्रेजेंट इन इट. ओके, जो भी चौथा सिंबल रहेगा वो डिपेंड करेगा एस है, एसई है, टी है, पीबी है, वगैरह वगैरह. ओके, जो उसको फ्री कटिंग बनाता है, उस स्टील को क्या बनाता है, फ्री कटिंग बनाता है. और पांचवी फिगर रहेगी एक डिजिट विच विल बी इन 100 टाइम्स द एवरेज परसेंटेज ऑफ द अबो एलिमेंट. ये जो भी सिंबल रहेगा चौथा सिंबल, उसका क्या रहेगा, वो परसेंटेज रहेगा 100 टाइम्स में. कितने टाइम्स में, 100 टाइम्स में. फॉर एग्जाम्पल ये वाला है, सो दिस इज 25 मतलब क्या है, ये कार्बन का परसेंटेज कितना परसेंट है, 0.25% कार्बन है. ओके, सी है मतलब हमारा प्लेन कार्बन है. अगेन 12 रिप्रेजेंट्स द अमाउंट ऑफ मैग्नीज. सो 12 है मतलब कितना रहेगा, 12 10 टाइम्स में दिया है, दैट इज 1.2% मैग्नीज है. उसके बाद में
हमारा नेक्स्ट एक सिंबल दिया है एस, सो एस है, एस मतलब क्या है, सल्फर है, सल्फर का सिंबल है, सो सल्फर कितना परसेंट है, 14 दिया है, 14 दैट मीन्स इट इज 100 टाइम्स, सो 0.14% क्या है उसके अंदर सल्फर है. सो दिस इज अ स्टील विद, दिस इज अ फ्री कटिंग स्टील विद 0.25% कार्बन, 1.2% मैगनीज एंड 0.14% सल्फर. ओके, लेट अस गो अहेड. डेजिग्नेशन ऑफ अलॉय स्टील ये सबसे इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में भी पूछा जाता है. ओके, सो जैसा प्लेन कार्बन स्टील का डेजिग्नेशन था वैसे ही अलॉय स्टील का डेजिग्नेशन है. अब अलॉय स्टील बोलने के बाद में क्या रहता है, हमने डिफरेंस देखा है कि कार्बन मैग्नीज इसके अलावा भी क्या रहता है, इसमें अदर अलॉयिंग एलिमेंट्स रहते हैं जो इसकी प्रॉपर्टी को एनहांस करते हैं. सो अलॉय स्टील रहो, हाई अलॉय स्टील रहो, इनका जो डेजिग्नेशन सिस्टम है ये ऑलमोस्ट सेम है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है. तो क्या रहेगा इसके अंदर, अ फिगर इंडिकेटिंग 100 टाइम्स द एवरेज परसेंटेज ऑफ कार्बन. एक फिगर रहेगी जैसे कि ये फिगर है, पहली एक नंबर विच विल डिस्क्राइब द परसेंटेज ऑफ कार्बन इन 100 टाइम्स, मतलब उसको आपको 100 से डिवाइड करना है. उसके बाद में केमिकल सिंबल रहेंगे अलॉयिंग एलिमेंट्स के, ईच फॉलोड बाय फिगर फॉर इट्स एवरेज परसेंटेज. जो भी अलॉयिंग एलिमेंट रहेंगे इसमें उनका क्रोनोलॉजी में, मतलब ए बी सी डी में क्या रहेगा, नेमिंग रहेगा, एंड दैट नेमिंग या उसका सिंबल्स जो रहेगा उसके सामने उसके एवरेज परसेंटेज रहेंगे. कौन से परसेंटेज, एवरेज. अगर मेरे पास में कोई एक, मैं बताऊंगा आगे एग्जांपल्स में एवरेज परसेंटेज क्या रहता है, ठीक है. एवरेज परसेंटेज कंटेंट रहेगा वो भी राउंडेड ऑफ किया रहेगा टू द नियरेस्ट इंटीजर. ओके, उसको राउंड ऑफ किया रहेगा नियरेस्ट इंटीजर के. और केमिकल सिंबल टू इंडिकेट स्पेशली एट दैट एडेड एलिमेंट टू अटेन डिजायर्ड प्रॉपर्टीज. ओके, जो भी हमारे केमिकल सिंबल्स है वो रहेंगे और उसके आगे उसके परसेंटेज रहेंगे. सो केमिकल सिंबल टू इंडिकेट स्पेशली एट दैट एडेड एलिमेंट, उस एडेड एलिमेंट के सामने रहेंगे क्यों उसको रखा है तो. ओके, सो जैसे कि ये है डेजिग्नेशन, इसमें दिया है 15 Cr 25 Ni 12. ओके, सो ये तो एक स्टील है. सो स्टील के लिए 15 दिया है, 15 मतलब क्या है मेरा कार्बन का परसेंटेज. सो दिस इज अ हाई अलॉय स्टील. ये कौन सा स्टील है, हाई अलॉय स्टील. तो वैसे क्रोमियम निकेल ऐसे मिक्स वाले अगर बहुत सारे थे ना तो समझ लेना वो क्या है, अलॉय स्टील है. तो आप उसको हाई अलॉय स्टील भी लिख सकते हैं या सिंपली अलॉय स्टील भी लिख सकते हैं. सो अलॉय स्टील विथ 0.1% क्या है, कार्बन है. उसके बाद क्रोमियम है लिखा हुआ, मतलब उसके सामने वाला डिजिट क्या रिप्रेजेंट करेगा, क्रोमियम को रिप्रेजेंट करेगा. सो दैट इज 25% क्रोमियम, स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखा है 25% क्रोमियम. ये हंड्रेड्स में वगैरह नहीं रहता, ये एवरेज डायरेक्ट एवरेज परसेंटेज रहता है. और उसके आगे निकेल लिखा है, सो निकेल इज 12%. ओके, उसके आगे Ni है, दैट इज निकेल कितना परसेंट है, तो 12% है. इसके आगे और बहुत सारे एलिमेंट्स भी रह सकते हैं, ठीक है. सो ये अलॉय स्टील के लिए, हाई अलॉय स्टील के लिए कुछ इसी तरीके का रहता है, बट थोड़ा सा चेंज हो जाता है. हाई अलॉय स्टील में क्या करते हैं, हम उसके फिगर के पहले एक लेटर ऐड कर देते हैं, जैसे ये एक्स ऐड किया है. ओके, सो दिस एक्स इंडिकेट्स द मेथड या टूल स्टील है या कुछ खास उसका मीनिंग रहेगा. सो जनरली वो टूल स्टील के लिए इस्तेमाल किया जाता है. इस एक्स के जगह पर हम क्या करते हैं कि टी यूज करते हैं. ओके, और सिर्फ अगर सिंपली एक्स रहा तो यहाँ पर आ जाएगा हाई अलॉय स्टील. ओके, सिर्फ एक्स अगर है तो दैट मीन्स इट इज अ हाई अलॉय स्टील. अगेन बाकी की चीजें सिमिलर रहेगी, देयर इज नो चेंज. ओके, कुछ खास इंस्ट्रक्शंस है जब भी हम डेजिग्नेशन देते हैं किसी अलॉय स्टील को उसके लिए. कैसे इंस्ट्रक्शंस है, ये इंस्ट्रक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट है तो समझ के लो. अगर इफ द एवरेज अलॉय कंटेंट इज अप टू 1%, देखो तीन चीजें रहेगी. जो भी आपका अलॉयिंग एलिमेंट है ना, जैसे निकेल है, क्रोमियम है, वैनेडियम है, टंगस्टन है, बोरॉन है, नाइट्रोजन है, या जो भी आप सोच सकते हैं जो अलॉयिंग एलिमेंट उसके अंदर प्रेजेंट रहता है. ओके, मॉलिब्डेनम है, ओके, सिलिकॉन है, सल्फर है. ओके,
सो ये जो भी हमारे अलॉइंग एलिमेंट्स इसके अंदर हम ऐड करने वाले हैं, इनके जो परसेंटेज है या जो एवरेज परसेंटेज है, एवरेज अलॉय कंटेंट जो है, ये तीन तरीके से लिखा जाएगा। सो जैसे कि अगर 1% तक है तो उसको एक स्पेसिफिक वे से लिखना है, 1 से लेके 10% तक है तो उसको एक स्पेसिफिक वे में लिखना है, और more than 10% है तो उसको भी एक स्पेसिफिक वे से लिखना है। तो ये तीन चीजें हमको समझना है। ओके, सो अगर अलॉय कंटेंट जो है 1% तक रहता है तो जो भी सिंबल है वो लिखा जाएगा। फॉर एग्जाम्पल क्रोमियम अगर है तो वो लिखा जाएगा, जो भी उसका एवरेज बनता है वो वैल्यू, उसका इंडेक्स नंबर जो है इज एक्सप्रेस्ड इन 2 decimal places, ओके, अंडरलाइंड बाय अ बार एक्सेप्ट फॉर बोरॉन एंड नाइट्रोजन। क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल बता देता हूँ, क्रोमियम कंटेंट है, ठीक है, क्रोमियम हमारा अलग एलिमेंट है, क्रोमियम का हम लिखने वाले परसेंटेज, अब इसका परसेंटेज कितना है वो वैरी होगा, समझ लो कैसे वैरी होगा, 0.5 से लेके 0.8 तक वैरी होगा। तो 0.5 लिखे या 0.8 लिखे, सो ये तो बहुत वास्ट चीज हो जाएगी, क्योंकि 0.51 भी लिखना पड़ेगा, 0.52 भी लिखना पड़ेगा। इसके लिए हम क्या करते हैं, अगर इसका परसेंटेज 0.5 से लेके 0.8 के बीच में है तो हम क्या करते हैं, इसका एवरेज लेते हैं। अब एवरेज कैसा लेंगे, सो 0.5 प्लस 0.8 डिवाइडेड बाय 2, ओके, सो कितना आता है, 0.65 उसका एवरेज आता है। कितना आता है, 0.65। तो 0.65 को हम डायरेक्टली 0.65 तो नहीं लिखते हैं वहां पर, राइट, हम 100 टाइम्स में या 10 टाइम्स में लिखते हैं। तो यहां पर हम क्या करते हैं, क्रोमियम के सामने 0.65 के बजाय 65 लिखते हैं। कितना लिखते हैं, 65, ओके, एंड सिंस इट इज बिलो 1%, 0.65 ये कैसा है, 0.65 ये जो एवरेज परसेंटेज है किस चीज का, क्रोमियम का एवरेज परसेंटेज है, ये लेस देन 1 है, ये क्या है, लेस देन 1, इसलिए इसको हम 65 लिखेंगे, ओके, और इस 65 के नीचे हम क्या दे देंगे, एक बार दे देंगे या उसको अंडरलाइन कर देंगे। सो 2 decimal places तक उसको लिखना है, फिर ये 0.6587 कुछ भी आवा गया, उसको पहले 2 decimal point तक क्या करना है, लिखना है, ठीक है, ओके। अब ये कब लिखना है, जब बोरॉन और नाइट्रोजन नहीं रहेंगे तब, बोरॉन और नाइट्रोजन के लिए हम डायरेक्टली लिख देंगे 65, ओके, बोरॉन और नाइट्रोजन के लिए नहीं लिखना है ये, ओके, ठीक है। इफ द एवरेज अलॉय कंटेंट इज बिटवीन 1 and 10%, 1 से 10% तक अगर रहता है तो क्या करना है, ओके, अगर 1 से 10% में रहता है तो हम क्या करते हैं कि जो इंडेक्स नंबर है, जो भी इंडेक्स नंबर रहेगा, इज राउंडेड टू द नियरेस्ट होल नंबर, इट इज राउंडेड टू द नियरेस्ट होल नंबर, उसको हम क्या करते हैं कि नियरेस्ट होल नंबर तक क्या करते हैं, उसको राउंड कर लेते हैं, ओके, राउंडेड कर लेते हैं। जैसे कि अगर मेरा 1.3 बनता है परसेंटेज, कितना बन रहा है, 1.3, तो 1.3 है तो मैं इसको क्या करूंगा, राउंड डाउन कर दूंगा, 0.5% तक का जो भी रहेगा परसेंटेज उसको मैं क्या कर दूंगा, राउंड डाउन कर दूंगा, ओके, उसको राउंड डाउन करना है। और अगर 0.5 से ऊपर परसेंटेज है, जैसे 1.8 है, 1.7 है, 1.9 है, तो उसको क्या करना है, राउंड अप करना है, तो राउंड अप में क्या हो जाएगा, वो 1.8 का 2 हो जाएगा, ओके, सो उसको हम क्या कर देंगे, उस सिंबल के सामने डायरेक्टली उसका वैल्यू वहां पर हम लिख देंगे, ओके, राउंड अप करना है 0.5 तक और राउंड डाउन करना है राउंड अप करना है 0.5 तक, और आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, 0.5 तक अगर है तो राउंड डाउन करेंगे, और 0.5 से ऊपर है तो राउंड अप करेंगे, ओके, ठीक है। इसके बाद अगर ये जो राउंड ऑफ करके हम लिख रहे हैं, ओके, ये जो राउंड ऑफ करके हम वैल्यू लिख रहे हैं, सो जैसे कि मैंने बताया कि 1.3 है तो उसको हम क्या करेंगे, 1 लिखेंगे, और वही 1.8 है तो उसको हम क्या करेंगे, 2 लिखेंगे, डायरेक्टली 1 का 0.5 से नीचे आ जाएगा, अगर 0.5 तक है, और 0.5 के ऊपर है तो वो 0.5 से ऊपर चल जाएगा, राइट, सो इन केस इट इज 1.4 अगर है तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, 1 लिखूंगा, मतलब क्रोमियम का
अगर एवरेज परसेंटेज 1.4 बढ़ता है तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, CR1, ओके। और यही अगर 1.9 बढ़ता है, 1.9 अगर हो जाता है तो इसको मैं लिखूंगा CR2, क्रोमियम 2, ओके। अगर ये जो पॉइंट के बाद की वैल्यू है, जैसे कि 1.4 है, 1.9 है, 1.6 है, 1.3 है वगैरह वगैरह, 2.3 है, ये पॉइंट के बाद की जो वैल्यू है, ये अगर बहुत नेसेसरी आपको लगती है कि इट इज़ वेरी नेसेसरी कि इसको लिखना ज़रूरी है, बताना ज़रूरी है, इट विल कॉज वेरी यू कैन से एप्लीकेशन में बहुत उसके इम्पोर्टेंस रहेंगे, ऐसा अगर आपको लगता है, तो जो अलॉय कंटेंट है इसको हम राउंड ऑफ, इट विल बी, इट मे बी राउंडेड ऑफ टू वन डेसिमल प्लेस, एंड उसको हम राउंड ऑफ करेंगे वन डेसिमल प्लेस तक, और जो भी डेसिमल डिजिट है इट विल बी रिटन विथ एन अंडरलाइन और बाय अ बार, क्योंकि उसके नीचे एक बार हम लिख देंगे। फॉर एग्जाम्पल कैसा, क्रोमियम कंटेंट अगर 1.2 से लेके 1.6 तक है, सो 1.2 पॉइंट 1.6 इसका एवरेज जो है, समेशन बिकम्स 2.8, सो एवरेज बनता है 1.4 बनता है, ओके। तो अगर मैं मेरी यूजुअल मेथड से लिखना चाहूँ तो इसको CR1 भी लिख सकता हूँ, इन केस मुझे बताना है कि ये 0.4 बहुत इंपॉर्टेंट है तो मैं इसको क्या करूँगा, ये वन, ये जो डेसिमल पॉइंट है, ये पॉइंट इसको आगे सरका दूंगा, तो इसको मैं बाद में फिर क्या करूँगा, 1.4 को 14 लिखूंगा, इसको मैं 14 लिखूंगा, सिंस आई हैव शिफ्टेड दिस डेसिमल पॉइंट ऑन राइट साइड, सो इस 14 लिखने के बाद में मैं इस 4 के नीचे क्या कर दूंगा, एक बार दे दूंगा या अंडरलाइन उसको मैं कर दूंगा, जिसका मीनिंग रहेगा कि जो क्रोमियम है या जो भी मेरा एलिमेंट है उसका एवरेज परसेंटेज कितना है, 1.4, उसका एवरेज परसेंटेज कितना है 1.4, और एल्स आई विल राइट सिंपली CR1, दैट मीन्स एवरेज परसेंटेज इज अराउंड 1.5 तक, क्या है उसका एवरेज परसेंटेज है मेरे हिसाब से, ऐसा उसका मीनिंग रहेगा, ओके। सो दिस इज अनदर मेथड। फोर्थ पॉइंट है, अगर एवरेज परसेंटेज 10% से ज्यादा रहता है, ओके, सो इंडेक्स नंबर इज राउंडेड टू द नियरेस्ट होल नंबर, जो भी इंडेक्स नंबर रहेगा ना, जो भी इंडेक्स नंबर रहेगा उसको हम क्या करेंगे, राउंड अप करेंगे या फिर राउंड डाउन करेंगे टू द नियरेस्ट होल नंबर, सबसे नजदीकी होल नंबर तक, ओके। जैसे यहां पर है क्रोमियम के लिए 12 है, क्रोमियम का जो परसेंटेज है इट इज बिटवीन 12 to 18, सो 12 plus 18 जो हमारा एवरेज परसेंटेज वो ऑलरेडी 15 बनता है, सो 15 इज अ राउंड फिगर, सो 15 point अगर 6 है, 15.7 है, 15.4 है, तो 15.4 अगर है तो मैं उसको सिर्फ 15 लिखूंगा, 15.6 है तो उसको मैं 16 लिखूंगा, ठीक है। सो यहाँ पर राउंड फिगर है इसलिए उसको डायरेक्टली हम CR15 लिखेंगे, ओके। जैसे कि 15.6 रहता था, सो 15.6 को मैं क्या करता था, 15 लिखता था, सॉरी 16 लिख देता था डायरेक्टली राउंड अप करके, ओके, होल नंबर को राउंड अप करना है, पॉइंट वाले नंबर को क्या करना है, राउंड अप या राउंड डाउन करना है, ओके, राउंड ऑफ कर देना है इसको। दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट इज इफ द टू और मोर अलॉइंग एलिमेंट्स, ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, अगर एक से ज्यादा अलॉइंग एलिमेंट्स के जो फिगर्स है या जो एवरेज परसेंटेजेस है, दे हैव सेम इंडेक्स, अगर उनका वैल्यू सेम रहता है, ओके, सो उनके केमिकल सिंबल्स को हम क्या करते हैं, ग्रुप कर देते हैं एक दूसरे के बाद में, उसके केमिकल सिंबल्स लिखते हैं फॉलोड बाय देयर इंडेक्स नंबर, ओके। तो इसका मीनिंग क्या है, अगर मेरे पास में समझ लो क्रोमियम है, ओके, क्रोमियम का एवरेज परसेंटेज है 1.2 से लेके 1.6 तक, तो इसका एवरेज परसेंटेज कितना बनेगा, यस, इट विल बी अराउंड 1.4, एक 1.4 हो जाएगा, इसको राउंड डाउन जब मैं करूंगा तो कैसा लिखूंगा मैं, क्रोमियम 1, ओके, अगर मैंने मेरी यूजुअल मेथड से लिखा, अगर मेरी दूसरी मेथड से लिखा, सो इट विल बी रिटन एज CR14 अंडरलाइन, बराबर, दैट मीन्स इट इज CR1.4, ओके, बट हम यूजुअल मेथड से लिख रहे हैं इसलिए CR1 लिखूंगा। वैनेडियम है दूसरा कंटेंट मेरा, इसका एवरेज है 0.9 से लेके 1.3 तक, ओके, सो 0.9
से लेके 1.3 तक जो है तो इसका परसेंटेज होता है 1.1 एवरेज परसेंटेज. सो सिमिलरली वैनेडियम का भी मैं क्या करूँगा, 1.1 है तो राउंड डाउन करूँगा, सो इट विल ऑल्सो बी रिटन एज V1. ओके, सो सिंस बोथ ऑफ देम हैव सेम इंडेक्स, मैं क्या कर सकता हूँ वो नेमिंग को नोमेनक्लेचर को शॉर्ट करने के लिए दोनों को भी कंबाइन कर सकता हूँ. जैसे कि यहाँ पर क्रोमियम भी वन है, वैनेडियम भी वन है, तो CR विल ऑल्सो बी रिटन एज CR, ये जो है CR एज इट इज लिखा जाएगा, उसके बाजू में वैनेडियम लिखा जाएगा V, और उनका दोनों का मिलाकर परसेंटेज 1 है. सो इट विल बी रिटन एज CRV1. ओके, कंबाइन मैं इसको कर दूंगा. सो सम ऑफ द एग्जांपल्स आर देयर. सो 15, दैट मींस 100 टाइम्स द परसेंटेज ऑफ कार्बन, सो दैट मींस 0.15% क्या है इसमें कार्बन है. ओके, देन निकेल दिया है, निकेल क्या दिया है 13 के नीचे बार दिया है, दैट मींस निकेल इज हैविंग 1.3% कार्बन. क्रोमियम 1 दिया है, दैट मींस क्रोमियम इज हैविंग एवरेज परसेंटेज ऑफ 1, एवरेज परसेंटेज कितना है 1 है. मॉलिब्डेनम दिया है, 12 के नीचे अंडरलाइन दिया है, दैट मींस इट इज 0.12, 12 पूरे दोनों नंबर के नीचे दिया है, दैट मींस 0.12% मॉलिब्डेनम. अगेन 35S18 है, सो 35S18 का मीनिंग क्या रहेगा, 0.35% कार्बन है, सल्फर है, सल्फर कितना है 18 और बार दिया है, दैट मींस 0.8 सल्फर उसके अंदर अलाइन एलिमेंट प्रेजेंट है. 35MN1S18 अंडरलाइन दिया है, सो 35 मींस 0.35% कार्बन. मैग्नीज है, Mn मैग्नीज 1 दिया है, दैट मींस एवरेज मैग्नीज परसेंटेज इज 1. एंड S18 अंडरलाइन दिया है, S18 बार दिया है, दैट मींस 0.8% ऑफ सल्फर उसके अंदर प्रेजेंट है. ओके, डबल बार का मीनिंग है 0.18, दिस विल बी 100 टाइम्स, दिस विल बी 10 टाइम्स. ओके, अगेन द रिमेनिंग विल ऑल्सो बी 10 टाइम्स. सो डायरेक्टली आप इसको रिमेनिंग को 10 टाइम्स के बजाय डायरेक्टली लिखेंगे 1%. ओके, नाउ देयर इज वन मोर एलिमेंट एडेड हियर, टी. सो जैसे हमने दिया ना एक्स था हाई अलॉय स्टील के लिए, बराबर, सो ये एक्स की जगह पर टी आ गया. टी मींस टूल स्टील है, ये कौन सा टूल स्टील है, टूल स्टील जिसके अंदर 0.75% क्या है, कार्बन है. टंगस्टन है 18%, टंगस्टन 18 दिया है, दैट्स व्हाई इट इज अ टूल स्टील, टंगस्टन का अमाउंट ज्यादा है. CR4 है, दैट मींस क्रोमियम भी कितना है 4% है, टंगस्टन 18% है. और V1 है, दैट मींस वैनेडियम कितना है 1% है. अगेन T105 है, मतलब इसमें कार्बन कितना है 1.05 है. CR1 है, दैट मींस क्रोमियम 1% है. मैग्नीज 60 बार दिया है, दैट मींस मैग्नीज 0.6% है, अगेन इट इज अ टूल स्टील. अगेन देयर इज 20, सो 0.2% कार्बन. Ni 55 है, Ni 55, दैट मींस 55 और उसके नीचे बार दिया है, मींस निकेल इज 0.55%. Cr 50 है, दैट मींस क्रोमियम इज 0.5%. Mo 20 है, बार दिया है, मॉलिब्डेनम 0.2%. सो दिस वॉज ऑल अबाउट इंडियन स्टैंडर्ड डेसिग्नेशन सिस्टम ऑफ स्टील्स. इन नेक्स्ट वीडियो विल कंटिन्यू विथ AI, SI एंड SAE डेजिग्नेशन सिस्टम ऑफ स्टील्स. ओके, सो वन पार्ट इज रिमेनिंग, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, दैट इज अ डेजिग्नेशन ऑफ कास्ट स्टील्स. सो कंपोनेंट्स ऑफ कास्ट स्टील्स आर मैन्युफैक्चर्ड फ्रॉम कास्टिंग्स, दैट इज पोरिंग द मोल्टन मेटल इन टू द मोल्ड. एंड इट्स डेजिग्नेशन, इट हैज टू वेराइटीज ऑफ स्टील्स कास्टिंग. सो फर्स्ट वन इज कार्बन स्टील कास्टिंग्स एंड सेकेंड वन इज हाई टेंसाइल स्टील कास्टिंग्स. So cast steels are designated according to their tensile strength. Okay, so for example, जैसे हम C20 लिखते थे तो वैसे ही यहाँ पर CS रहेगा और उसके आगे रहेगा कुछ नंबर. सो CS640 मतलब क्या है, cast steel है. ओके, या स्टील कास्टिंग है विथ मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ.